इतने सारे खाने की सामान है। वाह वाह, इतने सारे खाने के सामान है। अब सब मैं इसमें कलेक्ट करूँगा। चॉकलेट भी है इसमें, देखो इसमें सब अंदर रखूँगा। देखो बच्चों, पहले इसको रख देता हूँ, पास्ता को। वाह वाह, इसको रख देता हूँ। वाह, इसको भी रख देता हूँ। वाह, बिस्कुट को भी रख देता हूँ। वाह, इस बिस्कुट को भी रख देता हूँ। वाह, तोते को भी रख देता हूँ। वाह, पतलू को भी रख देता हूँ। वाह, डमरू को भी रख देता हूँ बच्चों, डमरू को। वाह, बतख को भी रख देता हूँ। वाह, मोटू को भी रख देता हूँ। वाह, इससे भी रख देता हूँ, जीप को भी। कार को तो रखते ही रखेंगे। ये क्या है? ये तो वो मशीन है, जेसीबी। वाह, ये तो ट्रैक्टर है। ये क्या? ये तो स्कूटी है। ये क्या? ये तो ट्रेन है। ये क्या? ये तो मशीन है दबाने वाली। वाह, कितना प्यारा है। ये क्या है? तो गन है। वाह, ये क्या है? तो बिस्किट है। ये क्या? ये बिस्किट है। ये भी बिस्किट है। वाह, कितना प्यारा बिस्किट है। वाह, इसमें कितना अच्छा बिस्किट दिख रहा है। वाह, ये क्या? ये तो सुपर कार है। उन्नू गिर गया। उन्नू। वाह, कितना प्यारा सुपर कार है। वाह बच्चों, वाह, देखो कितना प्यारा है। देखो ये, देखो। वाह, कितना अच्छा लग रहा है। वाह, इसे भी रख देते हैं बच्चों। इस दो पाले बिस्किट को भी रख देते हैं। वाह, इसको भी रख देते हैं। वाह, इसको भी रख देते हैं। वाह, ओनो ओनो, ये फेंको इसको। ओनो, बाय बाय बच्चों।